Morning and welcome everyone. I'm Jatin Verma. So guys, we are going to do the daily news analysis for 18th of January 2020 from the Hindu, Live Mint, Indian Express, PIB and various other sources for current affairs for UPSC Civil Services exam aspirants. To aage badhne se pehle quote dekhte hain aaj ki, you have to go wholeheartedly into anything in order to achieve anything worth having. So pichle dino humne ye quote dekhi thi, if something is not hard to achieve, it is not worthy to pursue that thing, right? So similarly, yahan pe, if you have to go wholeheartedly into something, you have to give your 100% into something. Agar hum half-hearted effort karte hain, agar hum ye sochte hain ki theek hai, aaj 5 ghante pad liya, target nahi hai, kuch nahi hai, to the goal we are aspiring for seems to be running away, and it is bound to happen that we are going to encounter the failure. Lekin agar hum wholeheartedly पूरा अपने आप को झोंक देते हैं तो naturally sooner or later success is bound to come. The more we pursue, the more we get engrossed into a dream, the more are the chances or the more is the probability that we are going to achieve it sooner rather than later. तो इसी के साथ start करते हैं. Coming to the DNA directly, citizen can skip questions on place of birth of parents in national population register form. Russian envoy says no doubts on India's Kashmir approach. S-400 missiles to be delivered to India by 2025. Tuberculosis control program renamed to focus on elimination. Ye sab cheeze discuss karte hain. Now coming here, India's communication satellite GSAT-30 science and tech section mein ise deal karenge. So quickly coming to this one, the important editorial se pehle news pe aate hain. Government has failed in e-mobility mission, says plea in Supreme Court. So as I had promised that we will be covering 150 most important news articles for prelims 2020 in this DNA on a daily basis, I'll cover one topic. This is the third topic that we are going to discuss today. So e-mobility mission plan hai kya, pehle ise dekhte hain. National e-mobility mission plan 2020. Government of India launched the National e-mobility mission plan 2020 in the year 2013. E-mobility matlab इलेक्ट्रिक व्हीकल्स आएंगे जिनके थ्रू ट्रांसपोर्टेशन, इलेक्ट्रिक बसेस और इलेक्ट्रिक ट्रक्स आएंगे जिनके थ्रू अब आगे ट्रांसपोर्टेशन होगा. टू एनकरेज रिलायबल, अफोर्डेबल एंड एफिशिएंट XEVs दैट मीट द कंज्यूमर परफॉर्मेंस एंड प्राइस एक्सपेक्टेशंस थ्रू द गवर्नमेंट इंडस्ट्री कोलैबोरेशन. गवर्नमेंट और प्राइवेट इंडस्ट्री कोलैबोरेट करेगी इलेक्ट्रिक व्हीकल्स टेक्नोलॉजी को इंडिया में लार्ज स्केल पे इंप्लीमेंट करने के लिए. Collaboration for promotion and development of indigenous manufacturing capabilities, required infrastructure, consumer awareness and technology. The target is to achieve sales of 6 to 7 million, yani ki 60 se 70 lakh hybrid maaf kijiyega, hybrid and electric vehicle sector from 2020. Hybrid vehicles kaun si hoti hain, jo both conventional fuel, the vehicles which are propelled by both the conventional fuel as well as electricity, यानी कि जो बिजली और डीजल या पेट्रोल दोनों से चलने वाली गाड़ियां या टू व्हीलर्स हैं या थ्री व्हीलर्स हैं या फोर व्हीलर्स हैं, उन्हें हाइब्रिड व्हीकल्स कहा जाता है. टारगेट ये है कि 60 टू 70 लाख हाइब्रिड और इलेक्ट्रिक व्हीकल्स लेके आनी है कंट्री में फ्रॉम 2020. फेम अंडर द नेशनल इलेक्ट्रिसिटी मोबिलिटी मिशन प्लान गवर्नमेंट हैज लॉन्च फेम जो एक स्कीम लाई गई है, फेम इंडिया स्कीम, फास्टर एडॉप्शन एंड मैन्युफैक्चरिंग ऑफ हाइब्रिड एंड इलेक्ट्रिक व्हीकल्स. इन 2012-13 अराउंड 42,000 इलेक्ट्रिक व्हीकल्स एंड क्लोज टू 20,000 हाइब्रिड व्हीकल्स वर सोल्ड इन इंडिया. मोस्ट ऑफ द इलेक्ट्रिक व्हीकल्स वर लो स्पीड स्कूटर्स. अभी तक फेम इंडिया के तहत जो गाड़ियां बेची गई हैं, जो व्हीकल्स बेचे गए हैं, वो टू व्हीलर्स हैं मेजरली. Now, it is expected that with the government push for this sector, the market can be extended for two-wheeler, three-wheeler, four-wheeler, light commercial vehicles, LCVs and the buses. So, 2013 mein ye start hua tha. Aur iske tahat kiya kya kya ja raha hai? Ye prelims ke liye bahut important hai, isiliye thoda dhyan dena. National Electricity Mobility Mission is a composite scheme using different policy levers. Using different ways to implement this policy. Number one, electricity vehicles को electric vehicles को demand side incentives दिए जा रहे हैं to facilitate purchase of hybrid or electric vehicles.
promoting R&D in technology, including battery technology, power electronics, motor systems integration, battery management system, testing infrastructure, and ensuring industry participation in the same. Promoting charging infrastructure. चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर को मेट्रो स्टेशन पे, बस स्टैंड के आसपास यहाँ पे प्रमोट किया जाएगा. सप्लाई साइड इंसेंटिव, व्हीकल को सप्लाई करने के लिए जो भी ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री को जो भी इंसेंटिव चाहिए, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को इंडिया में बनाने के लिए मारुति या टाटा जैसी बड़ी कंपनीज को सब्सिडाइज किया जाएगा. जीरो टैक्स लगाया जाएगा इन कंपनीज के स्पेयर पार्ट्स पे, या फिर जो भी इनको हाई कैपिटल मशीनरी चाहिए, हैवी कैपिटल मशीनरी चाहिए, उस पे जीरो टैक्स लाया जाएगा, ताकि ये इंडस्ट्री जो है इसको फास्ट अडॉप्शन में लेके आए. एनकरेजिंग रेट्रोफिटमेंट ऑफ ऑन रोड व्हीकल्स, यानी कि रेट्रोफिटमेंट, अगर पहले से किसी के पास में पेट्रोल कार है तो इसमें इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के लिए किट इंस्टॉल करी जाएगी, हाइब्रिड किट इंस्टॉल करी जाएगी, ताकि वो व्हीकल डीजल या पेट्रोल और इलेक्ट्रिसिटी दोनों से चल सके. Steps taken by the government for faster adoption of electric vehicles. A tax cut has been announced on the loan amount taken for the purchase of electric vehicles. Ek tax cut announce kiya gaya hai on the loan amount taken for purchase of electric vehicles in India. Now, GST rates on electric vehicles have been slashed from the earlier 28% with cess to 5% with no cess. GST rates on electric vehicles have been slashed. From earlier 28% अब with cess to इसको कितना किया गया 2% कर, इसको 5% कर दिया गया, पहले ये 12% था, right? तो जो I'm so sorry for this, तो जो minimum tax slab है GST के अंदर, उसमें इन vehicles को रखा गया है. The sale of electricity has been allowed as a service for charging electric vehicles. तो sale of electricity for electricity, for electric vehicle charging stations has been categorized as service. This categorization or tagging of service is said to provide huge incentive. Ab isse kya hoga? Agar sale of electricity for electric vehicles charging ko service label kar diya gaya hai, to isse incentives milenge is charging electric charging points ko. Jo car charging points hain, electric vehicles charging points ko ab incentives milenge iske tahat. To ye sara kuch sarkar ne kara hai. अब देखते हैं कि चल क्या रहा है, एनालिसिस देखते हैं. गवर्नमेंट हैज फेल्ड इन ई मोबिलिटी मिशन. सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा है कि गवर्नमेंट का रिस्पांस मांगा है कि आपने इसमें क्या क्या किया है. इट मेड सेवरल रिकमेंडेशंस फॉर द अडॉप्शन ऑफ इलेक्ट्रिक व्हीकल्स. क्या क्या चीजें कही गई हैं रिकमेंडेशन फॉर द अडॉप्शन ऑफ इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के लिए. नंबर वन, इलेक्ट्रिक पावर्ड गवर्नमेंट फ्लीट्स, यानी कि गवर्नमेंट की जो फ्लीट्स हैं, बसेज ऑफ गवर्नमेंट, स्टेट डिपार्टमेंट्स एंड ऑल, वो इलेक्ट्रिसिटी प्रोपेल्ड होनी चाहिए. देन पब्लिक ट्रांसपोर्ट एंड सब्सिडीज फॉर दोज हु ऑप्ट फॉर इलेक्ट्रिक एंड जीरो इमिशन व्हीकल्स. द पिटीशन कंटेंडेड दैट द गवर्नमेंटल एपथी हैज वायलेटेड द फंडामेंटल राइट्स ऑफ सिटीजंस टू हेल्थ एंड क्लीन एनवायरमेंट गारंटीड अंडर आर्टिकल्स 14 एंड 21 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. अब ये सब तो हो गया जो चल रहा है तामझाम. थोड़ा सा एनालिसिस करना चाहूँगा जो मेरा जो दिमाग कहता है इस पे. देखो, इलेक्ट्रिक, ये कहा जा रहा है कि डीजल वाली व्हीकल्स की जगह इलेक्ट्रिक व्हीकल्स लाई जाएंगी, लेकिन माय डियर फ्रेंड्स, पिछले दिनों हमने ये देखा था कि जब तक सोर्स ऑफ जेनरेशन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी इज गोइंग टू बी कोल, अब अगर यहाँ से आप ये हटा दो, इलेक्ट्रिसिटी व्हीकल्स नहीं हो और डीजल व्हीकल्स की जगह जो है इलेक्ट्रिसिटी व्हीकल्स की जगह डीजल व्हीकल्स आ जाएं, तो पॉल्यूशन कहाँ पे होगा? रोड पे होगा. या तो कार पॉल्यूशन करेगी डीजल से, या फिर जो थर्मल पावर प्लांट हैं, जब तक थर्मल पावर प्लांट कोल से चल रहे हैं तब तक हाउ डज इट मैटर? पॉल्यूशन रोड पे नहीं होगा. कोल रन थर्मल बेस्ड पावर प्लांट, जब तक इंडिया में 58% इलेक्ट्रिसिटी जो जनरेट होगी वो 2030 तक कोल बेस्ड इलेक्ट्रिसिटी है, तो इससे क्या फर्क पड़ जाएगा कि पॉल्यूशन यहां की बजाय यहां होगा? रोड पे पॉल्यूशन नहीं होगा, जंगल में या फिर जहां पे थर्मल पावर प्लांट्स हैं वहां पे होगा. पॉल्यूशन तो पॉल्यूशन है, तो फिर ये सब क्यों किया जा रहा है? अगर कोई इत्मीनान से, थोड़ा सा सॉब्रिटी से इसे सोचे, ध्यान से सोचे, तो ये किया क्यों जा रहा है? नंबर वन, क्या इंडिया इन इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में एडवांस्ड स्टेज ऑफ प्रोडक्शन पे है? नहीं. इंडिया को इसके लिए टेक्नोलॉजी कहां से लेनी पड़ेगी? जापान से, यूएसए से. तो किसकी दुकान चल रही है? जापानीज कंपनीज अपनी
अपना प्रॉफिट के लिए, या फिर हम ये कहें यूएसए की कंपनीज या यूरोप की कंपनीज, जर्मनी फ्रांस की जो कंपनीज हैं, रेवा और ये सब जो कंपनीज हैं निसान, इनके पास में इलेक्ट्रिक व्हीकल्स मोबिलिटी टेक्नोलॉजी है, तो ये अपनी टेक्नोलॉजी हमें बेचने के लिए ये बोल रहे हैं कि आप इलेक्ट्रिसिटी इलेक्ट्रिक करंट प्रोपेल्ड व्हीकल्स लेके आओ तो पॉल्यूशन कम हो जाएगा। क्या ये जरूरी है? ये तो वही बात हो गई कि आपके टूथ हैं, आप कुछ खाना खा रहे हो या टॉफी खा रहे हो, पापा ये बोले कि लेफ्ट वाले टीथ लेफ्ट वाली साइड से मत खाओ, वहां पे कैविटी है, राइट वाली साइड से खा लो। बात तो बात है, मीठा तो मीठा है, राइट? तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, हमें यहां पे काम करने की जरूरत है। इससे हमारी कंट्री का फॉरेक्स फॉरेन एक्सचेंज आउटफ्लो बढ़ेगा इन दी शॉर्ट रन। ये बात ठीक है कि रोड पे पॉल्यूशन कम होगा, लेकिन हवा तो यहां पे भी आएगी, जो हमारा इकोसिस्टम है वो तो कनेक्टेड है, इंटरकनेक्टेड है, तो वहां की हवा यहां आएगी, तो इससे कोई फर्क थोड़ी पड़ेगा। कि अगर आप ये कहो कि इससे कोई ज्यादा फर्क पड़ जाएगा, इससे कोई ज्यादा फर्क पड़ते हुए नजर नहीं आ रहा इन दी शॉर्ट रन। हमें क्या करने की जरूरत है? हमें कार पूलिंग, हमें मास रैपिड ट्रांसपोर्ट सिस्टम लाने की जरूरत है, ताकि इंडिविजुअल पर्सन रन कार शुड नॉट बी देयर। मतलब इंडिविजुअल, अगर एक एक इंडिविजुअल कार में जा रहा है, उसकी जगह कार पूलिंग या फिर ह्यूमन कार्बन फुटप्रिंट को रिड्यूस करने की जरूरत है। ह्यूमन कार्बन फुटप्रिंट कैसे रिड्यूस होगा? हम अपने वेज ऑफ लिविंग जो है चेंज करें, तभी होगा। समझ में आया? ये था एनालिसिस। अब यहां पे बात करते हैं, अच्छी अच्छी बातें ये लोग जो कहते रहते हैं। नो, गवर्नमेंट हैज फेल्ड इन इट्स ऑब्लिगेशन टू मिटिगेट द इंपैक्ट ऑफ क्लाइमेट चेंज। ये बात ठीक है कि ब्रॉडली अगर क्लाइमेट चेंज की बात करी जाए तो ठीक है, लेकिन ये बोलो कि पुरानी कार डीजल कार बेच के नई इलेक्ट्रिक कार ले आओ, तो क्या उसकी इंडस्ट्री जो बनाई जाएगी उसमें खर्चा जो लगेगा वो भी तो कार्बन फुटप्रिंट है? जो स्टील नया बनाना पड़ेगा इंडस्ट्री लगाने के लिए, चाहे मारुति की हो, चाहे टाटा की हो, चाहे निसान की हो, चाहे टोयोटा की हो, राइट? नाउ गवर्नमेंट्स फेलियर टू सुटेबली इंप्लीमेंट दीज रिकमेंडेशंस इज द डायरेक्ट कॉज ऑफ एयर पॉल्यूशन लेवल्स दैट हैव टर्न्ड आवर सिटीज इनटू वर्चुअल गैस चेंबर्स, हैविंग सीवियर नेगेटिव हेल्थ इंपैक्ट ऑन द लाइव्स ऑफ सिटीजंस एंड स्पेशली दोज ऑफ आवर चिल्ड्रन। तो रोड ट्रांसपोर्ट पे एक डिटेल्ड एनालिसिस होना चाहिए कि क्या वाकई ही जो इतनी कारें बेची जा रही हैं, घर लेना मुश्किल है इंडिया में, रेट ऑफ इंटरेस्ट घर लेने पे, होम लोन पे ज्यादा है, कार लेने पे कम। ट्रांसपोर्ट व्हीकल्स आर करंटली वन ऑफ द बिगेस्ट कंज्यूमर्स ऑफ फॉसिल फ्यूल्स एंड मोर देन 99% ऑफ ट्रांसपोर्ट व्हीकल्स इन इंडिया आर बेस्ड ऑन फॉसिल फ्यूल्स। अब फॉसिल फ्यूल्स की बात करें तो कोल भी फॉसिल फ्यूल है, तो फॉसिल फ्यूल अगर इलेक्ट्रिसिटी हो जाएगी, अगर इलेक्ट्रिसिटी भी हो जाएगा तो कहने को तो वो ग्रीन एनर्जी है, लेकिन उसके पीछे तो कोल ही हुआ ना। एनर्जी अगर हम जनरेट करने में कोल यूज कर रहे हैं तो बात तो एक ही है, मेरा ये कहना है यहाँ पे। नाउ हमने ये समझ लिया ग्लोबल सिनेरियो ने, गवर्नमेंट में 2013 में नेशनल इलेक्ट्रिसिटी मोबिलिटी मिशन प्लान लाया था। सो आगे चलते हैं। सोर्स ऑफ एयर पॉल्यूशन हमारी कंट्री का 2018 का डेटा है, 45% ऑफ द पॉल्यूशन कम्स फ्रॉम इंडस्ट्रीज, देन 17% comes from waste burning, stubble burning, waste burning overall, not just stubble burning. 14% comes from transport. अब just 14% के लिए हम ये कर रहे हैं, लेकिन अगर हम देखें तो energy generation हमारा 58% coal से आता है, उसको reduce करने की जरूरत है। Means क्या है? उसको reduce करने की जरूरत है। Electricity vehicles या electric vehicles जो है ये तो सिर्फ end है। Means क्या है? एंड क्या है? एंड पे अगर आप वर्क करोगे तो ज्यादा इफेक्टिव रिजल्ट नहीं आएगा, मेरा सिर्फ ये कहना है, राइट? तो पहला 45%, फिर 17%, फिर 14%। तो लार्जेस्ट पॉल्यूटेंट कौन है? इंडस्ट्रीज हैं अभी के लिए हमारी। नाउ ये हो गया कवर, आगे चलते हैं। बिग बूस्ट ये हमने ऑलरेडी देख लिया है, दिस इज जस्ट इन द इमेज फॉर्मेट। AGR प्ली, एडजस्टेड ग्रॉस रेवेन्यू प्ली डिसमिसल में हिट डिजिटल इंडिया। So with the Supreme Court dismissing the petition by telecom firms to review its October 24 order on definition of adjusted gross revenue, the decision would hit the fundraising and investment capabilities of service providers, leading to adverse impact on government's flagship Digital India mission. अब इसे बोलते हैं business lobbying. कल ये judgment को review reject किया गया है, अब ये telecom companies sponsored news article है एक वैसे, अब ये कह रहे हैं कि अगर इनके ये जो पैसे इनको देने से रियायत ना दी गई 1.47 लाख करोड़ रुपीस, तो डिजिटल इंडिया मिशन फेल हो जाएगा।
कम ऑन, मतलब ये क्या हुआ कि या तो हमारे ये पैसे माफ करो नहीं तो डिजिटल इंडिया मिशन तुम्हारा फेल हो जाएगा, मतलब प्राइम मिनिस्टर का सपना जो है चूर चूर हो जाएगा। इसीलिए फिनेंस मिनिस्ट्री पे दबाव डाला जा रहा है कि आप इसमें कुछ लीनियंसी दिखाएं, सरकार को 1.47 लाख करोड़ रुपीस ना देने पड़े। द सेक्टर इज ऑलरेडी फेसिंग हैवी टैक्सेस एंड लेवाइज इन द रेंज ऑफ 29% टू 32% विच आर ग्लोबली द हाईएस्ट। The money now required to pay punitive interest, penalty and interest on penalty which forms nearly 75% of the adjusted gross revenue dues would have better served the digital mission of the country. Following the October 24 judgment in favor of the government, the telecom companies owe the government rupees 1.47 lakh crore rupees. So, we have studied this yesterday that now they are saying that there will be a curative petition filed. We have explained this a few days before कि जजमेंट के बाद रिव्यू पिटीशन आता है, रिव्यू पिटीशन के बाद क्या आता है, क्यूरेटिव पिटीशन। क्यूरेटिव पिटीशन जब कोई प्रिंसिपल्स ऑफ नेचुरल जस्टिस को फॉलो ना किया गया हो तभी फाइल किया जा सकता है। लेकिन ये कंपनीज के केस में तो इनकी सुनवाई भी हुई है, भरपाई भी हुई, मतलब दो बार सुनवाई हो चुकी है। दे हैव बीन गिवन हियरिंग मोर देन सलमान खान एंड संजय दत्त। उनके केस में इतनी हियरिंग नहीं हुई जितनी इनके केस में हो चुकी है। दे हैव ऑलरेडी टेकन प्रीटी मच ऑफ सुप्रीम कोर्ट्स टाइम। अब उसके बाद क्यूरेटिव पिटीशन ये लोग फाइल कर रहे हैं ताकि इनका ये कर्जा माफ करा जा सके, नहीं तो इनका दिवालिया हो जाएगा। भाई हो जाए दिवालिया, मेरे टैक्स पेमेंट जो है, मैंने जो टैक्स पे किया, आपके पेरेंट्स ने जो टैक्स पे किया, इन्होंने बिजनेस किया, अगर प्रॉफिट होता तो ये करोड़ों रुपए ले जाते, लेकिन अगर नुकसान हुआ तो सरकार को बोला जा रहा है हमें बचा लो, हम छोटे बच्चे हैं। ये तो कोई काम नहीं हुआ ना, मतलब ये तो लूट हो गई। फिर इससे अच्छा तो हमारी BSNL क्या बुरी है, राइट? BSNL कोई सौतेली थोड़ी है इस काम में, गवर्नमेंट की अपनी कंपनी है, फिर तो BSNL के सारे लॉसेस की जो है भरपाई करनी चाहिए। तो द कंपनी मे हैव टू शट शॉप इफ देयर वाज नो रिलीफ टू द AGR ड्यूज। इट वाज एक्सप्लोरिंग फर्दर ऑप्शंस इंक्लूडिंग फाइलिंग अ क्यूरेटिव पिटीशन। तो ये सब चीजें हैं। AGR, माय डियर फ्रेंड्स, कल मैंने ये समझाया था एडजस्टेड ग्रॉस रेवेन्यू क्या है, ये मैंने कल के DNA में कवर करा था। तो आई वुड रिक्वेस्ट ऑल ऑफ यू जो कल का DNA नहीं देखा है या जिन्होंने 2nd of January 2020 से DNA नहीं देखा है, तो आई वुड रिक्वेस्ट यू ऑल टू प्लीज कवर द बैकलॉग ऑफ द डेली न्यूज एनालिसिस। आई एम कवरिंग ऑल दीज इश्यूज इन द मोस्ट डिटेल्ड मैनर। फैक्ट्स पे ज्यादा एम्फेसिस दे रहा हूँ क्योंकि प्रीलिम्स आ रहा है, एनालिसिस भी हम साथ साथ करते हुए चल रहे हैं। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट रहेगी कि प्लीज इसे करते रहें। और जो लोग करंट अफेयर्स राउंडअप कोर्स 365 ज्वाइन करना चाहते हैं, करंट अफेयर्स 365 कोर्स, जिसमें कि पूरे साल के हम करंट अफेयर्स डील कर रहे हैं टॉपिक बेस्ड मैनर में, आप लोग अनअकैडमी प्लस ज्वाइन कर सकते हैं। कोड यूज करना है आपको जतिन YT 71, यू वुड गेट एक्स्ट्रा डिस्काउंट ऑन योर अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन। तो ये कोर्स की जो ड्यूरेशन है ये है 3 months, 15th ऑफ मई तक ये कोर्स चलेगा, 4 months जो भी है, तो आप अकॉर्डिंगली अपना अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन ले सकते हो, राइट? अनअकैडमी प्लस पे मेरे बाकी के कोर्सेज जो फेब में आने वाले हैं, पॉलिटी एंड गवर्नेंस एंड इकोनॉमी, फुल इकोनॉमी कोर्स आने वाला है फेब, मार्च, अप्रैल, मई तक वो चलेगा। दीज कोर्सेज विल हेल्प यू रिवाइज योर करंट अफेयर्स प्लस योर इकोनॉमी एज वेल एज पॉलिटी एंड गवर्नेंस। तो AGR क्या होता है ये हमने कल कवर किया था, तो पूरा का पूरा ये टॉपिक कल कवर किया गया था, राइट? So this is there. Now, in a review of telecom companies between 2010-11 and 2014-15, inclusive of now defunct or acquired companies such as Idea Cellular and ASL, Reliance Communications and Tata Teleservices, it was found that they had understated their income by 46,000 crore rupees. So ये सब चीजें हो रही हैं। सरकार की नाक के नीचे ये लॉस चलता रहा और सरकार अब जागी है यहाँ पे। खैर, देर आए दुरुस्त आए, मुनाफा चोर होता है उसको पकड़ लेना चाहिए। तो अब ये कंपनीज जो ऑलरेडी दिवालिया हो चुकी हैं, इनके लॉसेस अब पता लग रहे हैं, मतलब इन्होंने सरकार को 46,000 करोड़ रुपए कम दिए थे, राइट? तो ये सब चीजें हैं। नाउ गवर्नमेंट लाइकली टू इशू एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट शेयर परचेज अग्रीमेंट फॉर एयर इंडिया विद इन 3 to 4 days। एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट यानी कि गवर्नमेंट अपना इंटरेस्ट दिखा रही है। Government is expressing its interest to sell off debt-ridden Air India. तो मिनिस्टर का ये कहना है, मिनिस्टर ऑफ सिविल एविएशन का, कि गवर्नमेंट इज गोइंग टू फाइनलाइज द डील विद इन नेक्स्ट फ्यू डेज। और यूनियन होम मिनिस्टर, ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स हेडेड बाय यूनियन होम मिनिस्टर,
had on January 7 approved the expression of interest and share purchase agreement for the airline company Air India. Air India ka net loss 2018-19 mein 8500 crore rupees hai. Its current total debt is around 80,000 crore rupees. Dismissing the rumors that national carrier, ab ye rumors uth rahe hain ki national carrier will be shut down. लेकिन मिनिस्टर ने ये कहा, सिविल एविएशन मिनिस्ट्री ने ये कहा है कि ऐसा कुछ नहीं होगा. 20 से 26 करोड़ रुपए का डेली एयर इंडिया को जो नुकसान हो रहा है वो सरकार बेयर करेगी. और जब तक कोई बायर नहीं मिल जाता, जब तक अंटिल इट इज प्राइवेटाइज, गवर्नमेंट विल बेयर दिस लॉस. तो इतना सही था इसमें, आपको ज्यादा है नहीं. मेरा सिर्फ ये कहना है कि उड़ान स्कीम के अंदर इसको एयर इंडिया को एक नई उड़ान दी जा सकती थी. यदि पूरी की पूरी स्कीम एयर इंडिया को इंप्लीमेंट करने को कही जाती तो शायद एयर इंडिया बच जाती, राइट. लेकिन प्राइवेट कंपनीज इंडिगो स्पाइसजेट के खिलाफ भी एलिगेशंस लग रहे हैं कि उन्होंने उसमें करप्शन करी थी. अब करप्शन को लॉस नहीं माना जाता, मतलब समझ रहे हो, फॉल्टी इंप्लीमेंटेशन. क्योंकि कोई डिटेल्स अवेलेबल नहीं है इंडिगो और स्पाइसजेट के बारे में कि कितने स्लॉट्स एक प्लेन पे जो है उड़ान स्कीम के अंडर एलोकेट करे गए थे. हो सकता है स्लॉट हो सिर्फ 20 और दिखाए गए हों 50, कि 50 स्लॉट्स उड़ान स्कीम के अंदर इस फ्लाइट में दिए जा रहे हैं लेकिन ना दिए गए हों. इस पे कोई ट्रांसपेरेंसी अवेलेबल नहीं है. तो हो सकता है अगर ये स्कीम एयर इंडिया जो है इस पूरी तरह से एयर इंडिया इंप्लीमेंट करती, शायद ये एयर इंडिया भी बच जाती और स्कीम भी बच जाती फेल होने से. नाउ कमिंग हियर, गवर्नमेंट नीड्स टू स्पीड अप द फ्लो ऑफ प्राइवेट कैपिटल इनटू इंफ्रास्ट्रक्चर. लाइव मिंट से ये आर्टिकल है. आज न्यूज़पेपर में कुछ ज्यादा आर्टिकल्स नहीं है तो इसलिए हम इसे स्टडी कर रहे हैं. नाउ कमिंग हियर, इंडिया नीड्स टू स्पेंड 7-8% ऑफ जीडीपी ऑन इंफ्रास्ट्रक्चर. रिसेंटली द फाइनेंस मिनिस्टर मेंशन्ड द नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन मैकेनिज्म एंड वन शुड टेक अ लुक एट द डिटेल्ड रिपोर्ट ऑफ द टास्क फोर्स सेटअप टू फॉर्मुलेट द एनआईपी. एनआईपी क्या है? नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन. तो पहले इसके बारे में देख लेते हैं. इंफ्रास्ट्रक्चर विजन 2025 नंबर वन, इसका ऑब्जेक्टिव क्या है प्रीलिम्स के लिए? मीटिंग एस्पिरेशंस, प्रोपेलिंग ग्रोथ, फैसिलिटेटिंग ईज ऑफ लिविंग. तो देखो जो चीजें मैं यूज करता हूँ, जो लोग मेरे को डेली बेसिस पे फॉलो करते हुए आ रहे हैं, तो मैंने ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स की बात करी थी. तो शायद कोई ना कोई तो हमारे डीएनए को सुनता है, चाहे वो प्राइम मिनिस्टर हो, कभी भी सुनते हो, राइट, या फिर होम मिनिस्टर हो या कोई एडवाइजर. ईज ऑफ लिविंग को स्ट्रेंथन करने के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर विजन 2025, अफोर्डेबल एंड क्लीन एनर्जी. सबसे पहला ऑब्जेक्टिव क्या है इसका? 24/7 पावर अवेलेबिलिटी, रिड्यूस पॉल्यूशन थ्रू ग्रीन एंड क्लीन रिन्यूएबल एनर्जी एंड एनवायरमेंट फ्रेंडली फ्यूल फॉर ट्रांसपोर्टेशन. नंबर टू, डिजिटल सर्विसेज एक्सेस फॉर ऑल. इसका यह ऑब्जेक्टिव है कि 100% पॉपुलेशन कवरेज फॉर टेलीकॉम एंड हाई क्वालिटी ब्रॉडबैंड सर्विसेज फॉर सोशियो इकोनॉमिक एम्पावरमेंट ऑफ एवरी सिटीजन. एंड टू एंड ऑनलाइन डिलीवरी ऑफ गवर्नमेंट सर्विसेज. नंबर थ्री क्या है? क्वालिटी एजुकेशन. तो इसी मीडियम से आपको यह पता लग रहा है कि इंफ्रास्ट्रक्चर में क्या क्या आता है. क्या एजुकेशन इंफ्रास्ट्रक्चर में आती है? यस. वर्ल्ड क्लास एजुकेशन एंड रिसर्च इंस्टीट्यूट्स, टेक्नोलॉजी ड्रिवन लर्निंग, ये सब क्वालिटी एजुकेशन में आता है. नंबर फोर, कन्वीनियंट एंड एफिशिएंट ट्रांसपोर्टेशन एंड लॉजिस्टिक्स, एनहांस्ड रोड कनेक्टिविटी टू रिमोटेस्ट एरियाज एंड ट्रंक कनेक्टिविटी थ्रू एक्सप्रेसवेज, मेजर इकोनॉमिक कॉरिडोर्स, एनहांस्ड रोड कनेक्टिविटी. अब आपको ये बताना है गोल्डन क्वाड्रिलेटरल जो है हमारी कंट्री का, वो कंट्री के कौन कौन सी स्टेट कैपिटल से होके गुजरता है. सिर्फ चार नहीं है यहाँ पे, मैंने स्टेट कैपिटल्स पूछे हैं, कौन कौन से इंपॉर्टेंट टाउन से गोल्डन क्वाड्रिलेटरल जो नेटवर्क है वो पास होता है. स्टेट कैपिटल्स, बेसिकली आपको स्टेट कैपिटल्स बतानी है, स्टेट्स बतानी है और साथ साथ इंपॉर्टेंट टाउन्स बताने हैं, इंपॉर्टेंट फॉर प्रीलिम्स. फिर इसी के साथ साथ वर्ल्ड क्लास स्टेशंस एंड फुल्ली इंटीग्रेटेड रेल नेटवर्क विद इंटरमोडल कनेक्टिविटी टू रिमोट रीजन्स, एयर कनेक्टिविटी टू ऑल टीयर टू एंड मोस्ट टीयर थ्री सिटीज, पोर्ट लेड डेवलपमेंट टू क्रिएट न्यू एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज, कंसिडरेबल रिडक्शन इन लॉजिस्टिक कॉस्ट विद क्विक टर्न अराउंड, हाई स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग फॉर सिटीजन्स बाय प्रोवाइडिंग मेट्रो कनेक्टिविटी, ये भी इसका एक ऑब्जेक्टिव है, हाउसिंग एंड वाटर सप्लाई फॉर ऑल, जीरो स्लम्स ड्यू टू प्रधानमंत्री आवास योजना, राइट, ऑल हाउसहोल्ड्स टू हैव पाइप्ड वाटर सप्लाई विद 24/7 सप्लाई,
मोस्ट वेस्ट वाटर रिसाइकल्ड एंड ट्रीटेड, ये इसका ऑब्जेक्टिव है। कब होगा? अभी नहीं, डेडलाइन इस पे 2025 है, लेकिन रोड मैप नहीं है। तो वही मैं कह रहा हूं कि आपको भी अपना यूपीएससी का प्लान होना चाहिए, रोड मैप क्लियर होना चाहिए। सरकार के प्लान्स की तरह यदि आपका भी रोड मैप ऐसे ही रहेगा कि हाँ करेंगे ये 2020 और ये सब लिख के चलोगे टारगेट 2020, लेकिन अगर डिटेल्स फिल नहीं करोगे तो यू आर डूम्ड टू फेलियर लाइक दिस प्रोग्राम्स, राइट। डिजास्टर रेजिलियंट स्टैंडर्ड्स, कंप्लायंट पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर, डिजास्टर रेजिलियंट इंफ्रास्ट्रक्चर होना चाहिए। तो आपको ये बताना है इंडिया जो है कौन सी सीज्मिक जोन में आता है। सीज्मिक जोन यानी कि अर्थक्वेक प्रोन एरिया, सीज्मिक जोन कौन सी है जिसमें कि मेजॉरिटी ऑफ इंडिया इंडियन मेनलैंड फॉल्स, ये आपको बताना है। डबलिंग द फार्मर्स इनकम, अब इसे भी इंफ्रास्ट्रक्चर में रखा गया क्योंकि कैनाल एटसेट्रा हमें डेवलप करने पड़ेंगे। इंक्रीज इरिगेशन 83% विद स्टोरेज प्रोसेसिंग एंड मार्केटिंग इंफ्रास्ट्रक्चर, गुड हेल्थ एंड वेलबींग, सुपीरियर हेल्थ केयर फैसिलिटीज, ये सब चीजें लेके आने की जरूरत है। विजन 2020, ये विजन 2025 है इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए। नाउ एनआईपी, नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइंस, डेफिनेशन ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर इज ब्रॉडर दैन दी सर्वेज। तो एनआईपी नंबर्स शो दैट द शेयर ऑफ जीडीपी इंफ्रास्ट्रक्चर इन द शेयर एज द शेयर ऑफ जीडीपी इंफ्रास्ट्रक्चर एक्सपेंडिचर हैज एक्चुअली इंक्रीज फ्रॉम 5.3% in 2013-14 to about 10% in financial year 2019. However, with limited resources, how much can the government spend? Given the fiscal constraints that leave less room for expanding public investment at the scale required, there is an urgent need to accelerate the flow of private capital into infrastructure. Under the 7th schedule, several infrastructure areas are state subject. कौन-कौन से ऐसे infrastructure areas हैं जो स्टेट सब्जेक्ट में आते हैं? आप कमेंट सेक्शन की भूमि को इससे थोड़ा सा इंफ्रास्ट्रक्चर बनाओगे, बताओ इसमें कि कौन कौन से एरियाज हैं इंफ्रास्ट्रक्चर के जो स्टेट गवर्नमेंट के दायरे में आते हैं, कौन सा आर्टिकल है जो स्टेट लिस्ट, यूनियन लिस्ट और कॉन्करेंट लिस्ट से डील करता है, कॉन्स्टिट्यूशन का कौन सा आर्टिकल है। मेजर चैलेंजेस आर फंडिंग कॉन्स्ट्रेंट्स, ये हमें पता है। फंडिंग के लिए हमने क्या क्या स्टेप्स लिए हैं, यू हैव टू आंसर दोज, यू हैव टू हाईलाइट दोज स्टेप्स ऑल्सो। सॉवरेन वेल्थ फंड्स ऑफ यूएई कंट्रीज हैव बीन मेड टू इन्वेस्ट इन इंडिया, those kind of things we have to mention, right? Now, of the 10% investment in infrastructure, 3.8% is from center, 3.7% from the state governments, and 2.5% from the private sector. Power, roads and bridges, urban, digital infrastructure, and railway subsectors together constituted 85% of the total infrastructure investment in India during financial year 2008 to financial year 2019. एक्सपेक्टेशंस क्या है अपकमिंग बजट से? प्राइवेटाइजेशन ऑफ सेंट्रल पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस डीलिंग विद इंफ्रास्ट्रक्चर, फोकस ऑन द बॉन्ड मार्केट, इंफ्रास्ट्रक्चर बॉन्ड मार्केट को बनाया जाएगा, ये थोड़ा सा इसे दुरुस्त किया जाएगा ताकि पैसा जो है बैंक से लेने की जरूरत ना पड़े, इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनीज डायरेक्टली पब्लिक से लोन ले सकें थ्रू द मीडियम ऑफ प्राइवेट सेक्टर बॉन्ड्स। एन इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म फॉर डिस्प्यूट रेजोल्यूशन, रुपीज 42 trillion वर्थ ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर, चाहे वो एक्सप्रेसवेज हो, नेशनल गैस ग्रिड हो, प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण या फिर अर्बन, इज ऑलरेडी अंडर इम्प्लीमेंटेशन। एंड रुपीज 19 trillion इज अंडर डेवलपमेंट सच एज फॉर स्मार्ट सिटीज। वैसे ये लगता है कि आपको क्वेश्चन थोड़ा सा अटेम्प्ट करना चाहिए, क्रिटिकली एनालाइज द परफॉर्मेंस ऑफ स्मार्ट सिटीज मिशन दस फार, क्रिटिकली एनालाइज द परफॉर्मेंस ऑफ स्मार्ट सिटीज मिशन, क्लियर। तो ये सब चीजें हैं। Now, what is National Infrastructure Pipeline? NIP includes economic and social infrastructure projects. यानी कि ये कोई pipeline नहीं है गैस या उसके लिए, ये overall projects के लिए जो हमने यहाँ पे ये सारी चीजें देखी, ये इसमें आ जाती हैं, clear? Now, during the fiscals 2020 to 2025, sectors such as energy, roads, urban and railways amount to around 70% of the projected capital expenditure in infrastructure in India. It has outlined plans to invest more than rupees 102 lakh crore on infrastructure projects by 2024-2025. Key benefits of NIP economic. Well-planned NIP will enable more infrastructure projects, grow businesses, create jobs, improve ease of living and provide equitable access to infrastructure for all, making growth more inclusive. So, ye sare fayde honge iske. इसको थोड़ा सा आप खुद देखेंगे, 5 trillion इकोनॉमी का जो हमारा ड्रीम है, डॉलर 5 trillion इकोनॉमी का, वो तभी अचीव हो पाएगा जब
एडिक्वेट इन्वेस्टमेंट अगर हम इंफ्रास्ट्रक्चर में करेंगे, अगर नहीं हो पाएगा इंफ्रास्ट्रक्चर में तो फिर ये ड्रीम जो है नहीं अचीव हो पाएगा. क्लियर? सो दीज थिंग्स आर देयर. एस्टिमेटेड एनुअल इन्वेस्टमेंट फॉर 2019-2020 रोड्स में, अर्बन में कुछ इस तरह से इन्वेस्टमेंट करा गया, सबसे ज्यादा रोड्स में, फिर अर्बन, फिर रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर एंड लाइकवाइज इट गोज डाउन. सो दिस वॉज देयर. नाउ पॉलिटी एंड गवर्नेंस. सिटीजन्स कैन स्किप क्वेश्चंस ऑन प्लेस ऑफ बर्थ ऑफ पेरेंट्स इन एनपीआर फॉर्म. सेंटर का ये कहना है, रजिस्ट्रार जनरल एंड सेंसस कमिश्नर इंडिया एंड होम मिनिस्ट्री हैड कन्वीन्ड अ डे लॉन्ग कॉन्फ्रेंस टू डिस्कस द मॉडेलिटीज टू बी अडॉप्टेड ड्यूरिंग द हाउस लिस्टिंग फेज ऑफ सेंसस 2020-21 एंड द नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर. ड्यूरिंग द मीटिंग प्रेजेंटेशंस वर गिवन ऑन द ऑब्जेक्टिव्स ऑफ द सेंसस एंड द एनपीआर एक्सरसाइजेस एंड देयर बेनिफिट्स ऑन द यूज ऑफ मोबाइल ऐप. तो ये कहा जा रहा है कि प्लेस ऑफ बर्थ ऑफ पेरेंट्स पे जो क्वेश्चन है नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर में, उसको स्किप करा जा सकता है. कोई जरूरी नहीं है कि उसको आप आंसर करें. तो जब जरूरी नहीं है फिर ये क्वेश्चन की जरूरत क्या है? क्योंकि काफी सारे ऐसे गलीबल सिटीजन हैं, उनसे अगर कुछ पूछा जाए तो वो बता देंगे, इस पर टिक मार्क कर देंगे और बताना पड़ेगा उन्हें. या फिर जो सेंसस ऑफिसर है या जो नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर एन्यूमरेटर रहेगा वो ये क्वेश्चन पूछेगा तो सरकार को, मतलब जो सिटीजन है उनको बताना पड़ेगा. राइट? हो सकता है वो क्वेश्चन कुछ इस वे में पूछे कि बताना ही पड़े. राइट? मेनी स्टेट गवर्नमेंट्स ऑब्जेक्टेड टू द न्यू फील्ड्स, पर्टिकुलरली द प्लेस ऑफ बर्थ ऑफ पेरेंट्स. तो प्लेस ऑफ बर्थ ऑफ पेरेंट्स को लिंक किया जा सकता है. हमने पहले भी देखा था कि हमारे ऑनरेबल होम मिनिस्टर ने, मिस्टर अमित शाह ने ये कहा था कि एनपीआर के बाद एनआरसी करवाया जाएगा. वो अलग बात है कि प्राइम मिनिस्टर ने उसे बाद में डिनाई किया है, लेकिन अगर ऐसे कॉलम सेंसिस में रहेंगे तो वेस्ट बंगाल जैसी स्टेट्स को और बहाना मिल जाता है इस एनपीआर एक्सरसाइज को इम्प्लीमेंट ना करने का. मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स सेड दैट नो डॉक्यूमेंट्स आर रिक्वायर्ड टू बी शोन बाय द पीपल ड्यूरिंग द एनपीआर एंड सेंसिस एक्सरसाइज. पीपल कैन गिव द डिटेल्स दे वॉन्ट टू एंड दे कैन स्किप ऑन द डिटेल्स दैट दे डोंट वॉन्ट टू शेयर. अब आगे यहां पर देखते हैं. सरकार का यह कहना है कि नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर में हर नागरिक से, हर भारत के रेजिडेंट से ये पूछा जाएगा कि आप अपनी डिटेल्स बताओ, अपने पड़ोसी के बच्चे का नाम और ये सब चीज़ें बतानी पड़ेंगी ये पता करने के लिए कि वाकई वो उस एरिया में रेजिडेंट है या नहीं. और रेजिडेंटशिप स्टेटस पता लगाने के लिए यूजुअल रेजिडेंट ऑफ इंडिया स्टेटस में क्या है, अ यूजुअल रेजिडेंट इज डिफाइंड फॉर द पर्पसेज ऑफ एनपीआर एज अ पर्सन हु हैज रेसाइडेड इन अ लोकल एरिया फॉर पास्ट 6 months. अगर कोई पास्ट 6 months से इंडिया में रह रहा है तो उसे यूजुअल रेजिडेंट ऑफ इंडिया माना जाएगा. या फिर वो ऐसा पर्सन हु इंटेंड्स टू रिजाइड इन दैट एरिया. अगर आपकी इच्छा है कि आप दिल्ली में 6 महीने के लिए यूपीएससी की तैयारी करने वाले हो आने वाले 6 महीनों में, राइट? तो आप यूजुअल रेजिडेंट ऑफ करोलबाग या न्यू दिल्ली में और जो एरियाज हैं वहां के आप रेजिडेंट हो. अगर आप नानी के घर गए हो और आपको लगता है कि 6 महीने आप वहां पर रहोगे तो आप वहां के यूजुअल रेजिडेंट मान लिया जाओगे. अगर आप दादी के घर गए हो या दादा के घर गए हो और वहां पे 6 महीने रहने वाले हो तो आप वहां के यूजुअल रेजिडेंट मान लिया जाओगे. तो इसको करने का फायदा क्या है? सरकार का ये कहना है कि इससे बेटर टारगेटिंग ऑफ वेलफेयर स्कीम्स हो जाएगी. राइट? मतलब समझ रहे हो, वेलफेयर स्कीम्स को बेटर टारगेट करने के लिए ये किया जा रहा है. लेकिन स्कीम्स के लिए इस पे खर्चा कितना होगा? 12,700 करोड़ रुपए. ये बजट मैटरनिटी बेनिफिट स्कीम से के बजट से ज्यादा का बजट है. मतलब समझ रहे हो, एनपीआर की जगह हम आधार भी यूज कर सकते हैं जिसमें कि कोई खर्चा नहीं है, ऑलरेडी आधार चल रहा है. तो ये 12,700 करोड़ रुपए फार्मर्स वेलफेयर में या जो फार्मर्स डिस्ट्रेस में हैं उनके लिए कुछ नए कैनाल बनाए जा सकते हैं. राइट? तो ये मेरा सुझाव है, पर्सनल व्यू है मेरा. एनपीआर है क्या? आइडेंटिटी डेटाबेस है रेजिडेंट्स का. इट डज नॉट ऑफर द राइट टू क्लेम सिटीजनशिप. इससे सिटीजनशिप का क्लेम साबित नहीं हो जाएगा. लेकिन एनपीआर के रूल्स में ये है, सिटीजनशिप अमेंडमेंट रूल्स में ये है कि एनपीआर को बाद में नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन के साथ लिंक किया जा सकता है. इज प्रिवेसी गारंटीड अंडर एनपीआर? प्रिवेसी इज नॉट ऑफर्ड फॉर्मली. द डेटा कवर्ड अंडर एनपीआर इज अवेलेबल फॉर गवर्नमेंट यूज. इज एनपीआर लिंक टू एनआरसी? Home Minister says no, but a 2018-19 government report says NPR is the first step towards the creation of National Register of Citizens. How is NPR different from census? Census is a primary source of socio-economic and demographic data, which is shared as aggregates.
How will government use NPR? NPR will be used for identifying beneficiaries for welfare programs. तो मैं सिर्फ ये, जैसे कि उज्जवल स्कीम में ये सब प्रोग्राम्स को टारगेट करने के लिए, फिर मैं ये पूछता हूँ कि मेरा आधार क्यों लिया, मतलब मैं ये भी तो पूछूंगा ना, मेरे पैसे, आपके पैसे, टैक्स पेयर्स मनी को यूपीए गवर्नमेंट ने, फिर बाद में एनडीए गवर्नमेंट ने आधार एक्ट लाके क्यों आधार डिटेल्स ली? आधार डिटेल्स तो इसलिए लाई गई थी क्योंकि डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर होगा, फिर अब ये क्या है, फिर ये एनपीआर से क्या किया जाएगा, कौन से ऐसे बेनिफिशियरीज ज्यादा जो है आइडेंटिफाई हो जाएंगे नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर से, क्लियर? और इसके अलावा इन सब मुद्दों के चलते फोकस इकोनॉमिक मैटर्स पे होना चाहिए कि जीडीपी का ग्रोथ रेट 4.5% जो आ गया है वो क्यों आ गया है, उसको कैसे रिजॉल्व किया जाए, इकोनॉमी को कैसे रिवाइव किया जाए। बहरहाल हम आज इस मुद्दे पे डिस्कशन कर रहे हैं क्योंकि उस मुद्दे पे डिस्कशन नहीं है, राइट? क्योंकि नहीं होगा, क्योंकि एक टाइम पे मीडिया एक ही मैटर को चलाता है, राइट? तो इकोनॉमी के ग्रोथ रेट पे कोई क्वेश्चंस नहीं उठ रहे। रशियन एनवॉय सेज नो डाउट्स ऑन इंडियाज कश्मीर अप्रोच, S-400 मिसाइल्स टू बी डिलीवर्ड टू इंडिया बाय 2025। बायलैटरल रिलेशंस इंडिया रशिया आर लॉन्ग टर्म एलाइज, टाइम टेस्टेड फ्रेंडशिप इसे कहा जाता है इंडिया और रशिया को, राइट? तो Russia has no doubts about India's approach on Kashmir, which is a strictly bilateral matter between India and Pakistan. On China's attempt to raise the issue of Kashmir at the Security Council, Russia said it's a strictly bilateral matter to discuss between India and Pakistan based on Shimla Agreement and Lahore Declaration. तो आपको Shimla Agreement और Lahore Declaration answer करना है comment section में, ये चीजें हैं क्या? थोड़ी थोड़ी history भी साथ में पढ़ते हुए चलेंगे। Lahore Declaration में क्या कहा गया था इस चीज के बारे में? अकॉर्डिंग टू रशियन गवर्नमेंट ऑल S-400 एयर डिफेंस मिसाइल सिस्टम्स विल बी डिलीवर्ड टू इंडिया बाय 2025। द प्रोडक्शन ऑफ S-400 मिसाइल्स टू बी डिलीवर्ड टू इंडिया हैज स्टार्टेड। द S-400 एंड अपग्रेडेड वर्जन ऑफ S-300 हैड प्रीवियसली ओनली बीन अवेलेबल टू रशियन डिफेंस फोर्सेज, राइट? और चाइना भी हमने पिछले दिनों देखा कि इशू ऑफ कश्मीर उठा रहा है, लेकिन अब इस केस में रशिया हमें सपोर्ट कर रहा है। S-400 मिसाइल कौन सी कंट्री दे रही है हमें? रशिया, ये आपको ध्यान रखना है। रेजिंग ऑफ कश्मीर इशू शोज दैट चाइना इज फॉरवर्डिंग पर्सनल एजेंडा ऑफ टेरिटोरियल डिस्प्यूट। तो कुछ इस तरह से ये डिस्प्यूट है, कशगर, चाइना के कशगर प्रोविंस से पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर की टेरिटरी ये स्टार्ट होती है यहां से, और कशगर प्रोविंस से ले जाकर पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर से होते हुए ये ग्वादार पोर्ट में एंड होगा, चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर। अब चाइना क्या कर रहा है? चाइना अपने इस क्लेम को लेजिटिमाइज करने के लिए कश्मीर इशू जानबूझ के यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में उठा रहा है, राइट? तो इससे फायदा क्या होगा कि चाइना अपना जो क्लेम है इस एरिया में, जम्मू एंड कश्मीर का जो एरिया है कंट्रोल्ड बाय चाइना क्लेम्ड बाय इंडिया, उस एरिया में अपना क्लेम लेजिटिमाइज कर पाएगा। तो इसलिए ये सब किया जा रहा है। जम्मू एंड कश्मीर इंडिया का एरिया है, ये वाला जो पार्ट है, गिलगित बाल्टिस्तान जो है आजाद कश्मीर जिसे पाकिस्तान कहता है, लेकिन ये पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर है जो कि इंडिया का है। हमें ये एरिया जो है क्लेम करना है, ये हमारा एरिया है, हमारी कंट्री का बॉर्डर बिटवीन गिलगित बाल्टिस्तान एंड आजाद कश्मीर। तो ये बॉर्डर लाइन है जो हम यहाँ पे लाइन देख रहे हैं, बॉर्डर, दिस इज द बॉर्डर लाइन, राइट? नाउ लाइन ऑफ कंट्रोल, ये एक्चुअल लाइन ऑफ कंट्रोल है हमारी, कुछ इस तरह से रेड वाली जो मैंने अभी ड्रॉ करी है। तो हमें ये एरियाज को, डिस्प्यूट को रिजॉल्व करना है, लेकिन चाइना पाकिस्तान की मदद कर रहा है। चाइना एंड पाकिस्तान ट्रेड वाया दी न्यूली कंस्ट्रक्टेड काराकोरम हाईवे। तो काराकोरम हाईवे के बारे में स्टडी करते हैं। ये काराकोरम हाईवे हमारा स्टार्ट हो रहा है पाकिस्तान और कशगर और इस्लामाबाद के बीच में। ये ट्रेड यहाँ पे इंक्रीज होती चली जा रही है एज अ पार्ट ऑफ मल्टी बिलियन डॉलर चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर प्रोजेक्ट। कशगर हाईवे जो है, काराकोरम हाईवे जो है, दिस फॉर्मर ग्रेवल रोड इज करेंटली बीइंग डेवलप्ड इनटू अ मल्टी लेन अस्फॉल्ट हाईवे, यानी कि इसे पक्का हाईवे बनाया जा रहा है, कॉन्क्रीट काइंड ऑफ, दैट कैन बी यूज्ड ऑल ईयर लॉन्ग। अस्फॉल्ट यानी कि जिससे हमारी इंडिया की सड़कें बनती हैं या आमतौर पर सड़कें बनती हैं, इसे पक्का एक हाईवे बनाया जा रहा है ताकि ऑल वेदर रोड ये बन जाए। नाउ चाइना इज इन्वेस्टिंग $70 बिलियन इन पाकिस्तानी इंफ्रास्ट्रक्चर एंड एनर्जी प्रोजेक्ट्स मोर देन एनी अदर साउथ एशियन कंट्री। द इकोनॉमिक लैंड्स विद इट्स पावरफुल नेबर हैज हेल्प सॉलिडिफाई पाकिस्तान क्लेम टू हिमालयन फुटहिल्स। सो दीज थिंग्स आर देयर। नाउ
कोरोना वायरस आउटब्रेक यूनियन हेल्थ मिनिस्ट्री इशूड एडवाइजरी टू ट्रेवलर्स विजिटिंग चाइना. यूनियन हेल्थ मिनिस्ट्री हैज इशूड अ ट्रेवल एडवाइजरी फॉलोइंग द रिपोर्ट्स ऑफ 41 कन्फर्म्ड केसेज ऑफ इन्फेक्शन एंड वन डेथ ड्यू टू कोरोना वायरस रिपोर्टेड फ्रॉम चाइना टिल जनवरी 11. नाउ द ट्रेवल रिलेटेड केसेज हैव बीन रिपोर्टेड वन ईच इन थाईलैंड एंड जापान. तो क्लिनिकल साइंस क्या है? फीवर विथ फ्यू पेशेंट्स हैविंग डिफिकल्टी इन ब्रीदिंग. कोरोना वायरस के जो सिम्टम्स हैं. सिंस द मोड ऑफ ट्रांसमिशन इज अनक्लियर एज ऑफ नाउ कॉशन इज नीडेड. WHO हैज नोटेड दैट देर इज लिटिल एविडेंस ऑफ सिग्निफिकेंट ह्यूमन टू ह्यूमन ट्रांसमिशन. मिनिस्ट्री हैज एडवाइज ट्रैवलर्स टू फॉलो गुड पर्सनल हाइजीन, अवॉइड ट्रैवल टू फार्म्स, लाइव एनिमल मार्केट्स और वेयर एनिमल्स आर स्लॉटर्ड. तो ये सब अलर्ट इशू किया गया है. कोरोना वायरस COV आर अ लार्ज फैमिली ऑफ वायरसेस दैट कॉज इलनेस रेंजिंग फ्रॉम कॉमन कोल्ड टू मोर सिवियर डिजीजेज. अ नोवेल कोरोना वायरस इज अ न्यू स्ट्रेन दैट हैज नॉट बीन प्रीवियसली आइडेंटिफाइड इन ह्यूमंस. कोरोना वायरसेज आर जूनोटिक, मीनिंग दैट दे आर ट्रांसमिटेड बिटवीन एनिमल्स एंड ह्यूमन बींग्स. कॉमन साइंस ऑफ इन्फेक्शन इंक्लूड रेस्पिरेटरी सिम्टम्स, फीवर, कॉफ, शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ एंड ब्रीदिंग डिफिकल्टीज. इन मोर सीवियर केसेज ऑफ कोरोना वायरस इन्फेक्शन कैन कॉज न्यूमोनिया, सिवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम, किडनी फेलियर एंड इवन डेथ. तो ये सब चीजें हैं. रिकमेंडेशंस टू प्रिवेंट, ये कई कई बार जैसे कि हमने देखा कि H1N1 H5N1 पे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो इस बार साइंस एंड टेक बायोलॉजी में कोरोना वायरस इंपॉर्टेंट हो जाता है. इन डिसम्बर 2019 WHO चाइना कंट्री ऑफिस वॉज इन्फॉर्म्ड ऑफ द केसेज ऑफ न्यूमोनिया ऑफ अननोन इथियोलॉजी, अननोन कॉज. अननोन कॉज इसे सिंपल लैंग्वेज में कहें तो न्यू कोरोना वायरस स्ट्रेन फाउंड इन चाइना. न्यू स्ट्रेन ऑफ कोरोना वायरस टोटल कंट्रीज 1 cases 59. फिर मिडल ईस्ट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम, देन उसके बाद में गुआंगडोंग प्रोविंस चाइना में सिवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम देखा गया. तो ये सऊदी अरेबिया में MERS, ये थोड़ा सा देख लेना प्रीलिम्स के लिए. ये सब चीजें इस बार इंपॉर्टेंट है. बाकी का ये मैप स्टडी थोड़ा सा इस एरिया को देख लोगे, चाइना का वुहान प्रोविंस एंड ऑल. ट्यूबरकुलोसिस कंट्रोल प्रोग्राम रीनेम्ड टू फोकस ऑन एलिमिनेशन. इंडिया टीबी कंट्रोल प्रोग्राम गॉट अ चांस ऑफ रीनेम इन जनवरी 2020. इट इज नो लॉन्गर नोन एज द रिवाइज नेशनल ट्यूबरकुलोसिस कंट्रोल प्रोग्राम एंड हैज बीन रीक्रिस्टेंड एज नेशनल ट्यूबरकुलोसिस एलिमिनेशन प्रोग्राम, क्योंकि अब फोकस जो है एलिमिनेशन पे रहेगा. द चेंज इन नेम इज इन लाइन विद लार्जर गोल ऑफ एलिमिनेटिंग द डिजीज बाय 2025. ट्यूबरकुलोसिस की फ्रंट लाइन ड्रग्स क्या हैं? फर्स्ट लाइन ऑफ ड्रग्स क्या हैं? ट्यूबरकुलोसिस की सेकंड लाइन ऑफ ड्रग्स क्या हैं? एंड एक्सट्रीमली ड्रग रेजिस्टेंट टीबी की, XDR टीबी की ड्रग्स कौन कौन सी हैं? क्या वो इंडिया में शॉर्ट सप्लाई में है या फिर एडिक्वेट सप्लाई में? ये क्वेश्चन आप कमेंट सेक्शन में आंसर करेंगे. गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हैज कमिटेड टू अचीव द सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल ऑफ एंडिंग ट्यूबरकुलोसिस बाय 2025, 5 years अहेड ऑफ द ग्लोबल टारगेट. तो ट्यूबरकुलोसिस से जो गोल डील करता है उसका नंबर क्या है, और सारे ट्यूबरकुलोसिस के जो हेल्थ से रिलेटेड जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं उनके नंबर्स आप बताओगे. गोल टारगेट नंबर्स जो हैं हेल्थ से रिलेटेड, एटलीस्ट उनको आज आप पढ़ेंगे और मेमोराइज करेंगे, और उनके टारगेट्स क्या है उन्हें भी एलैबोरेट करेंगे. चेंजिंग द नेम विल हेल्प अस इन प्रोवाइडिंग एडिक्वेट एडवोकेसी रिक्वायर्ड फॉर अचीविंग द गोल. टीबी इज नॉट जस्ट अ डिजीज बट अ सोशियो इकोनॉमिक प्रॉब्लम, सो दिस रिक्वायर्स एवरी सेक्शन ऑफ द सोसाइटी टू बी प्लेइंग इट्स पार्ट इन फाइटिंग टू एंड द डिजीज. द चेंज इन नेम इज एक्सपेक्टेड टू गिव अ ह्यूज थ्रस्ट टू द पीपल वर्किंग फॉर एलिमिनेशन. तो TrueNAT MTB has already been covered on 17th of Jan 2020 daily news analysis. TrueNAT कल हमने पढ़ा था ये, तो कल का DNA, मैं बार बार कह रहा हूँ कि DNA का backlog आप लोग cover कर लें. The goal to end TB by 2025 got a much needed boost with World Health Organization stating that indigenously developed molecular test TrueNAT MTB for diagnosing pulmonary and extra pulmonary TB and rifampicin resistant TB has high diagnostic accuracy. तो इंडिया का अपना TrueNAT टेस्ट जो है, डायग्नोस्टिक टेस्ट जो है, उसकी एफिकेसी की सराहना करी है, तारीफ करी है WHO ने. उसके बाद इंडिया को एक फिलिप मिला है. इन केस ऑफ लेप्रेसी द नेम वॉज चेंज फ्रॉम नेशनल लेप्रेसी कंट्रोल प्रोग्राम टू नेशनल लेप्रेसी इराडिकेशन प्रोग्राम इन 1983. सिमिलरली फॉर पोलियो द नेम ऑफ प्रोग्राम वॉज चेंज फ्रॉम नेशनल प्रोग्राम फॉर कंट्रोल ऑफ
poliomyelitis to polio eradication program. तो ये सब चीजें हैं. अब गवर्नमेंट लॉन्च नेशनल स्ट्रेटेजिक प्लान टू कंट्रोल द केसेस ऑफ ट्यूबरकुलोसिस इन कंट्री ड्यूरिंग द पीरियड 2012 to 2017. The key components of the program are strengthening and improving the quality of basic DOTS services, deploying improved rapid diagnostic to the field level, expanding efforts to engage all the care providers. Number three, expanding diagnosis and treatment of drug resistant TB cases. तो ड्रग रेजिस्टेंट टीबी केसेस पे भी काम कर रही है इस डॉट्स प्रोग्राम के अंदर सरकार. एनएसपी जो था नेशनल स्ट्रेटेजिक प्लान फॉर इरेडिकेशन फॉर रिड्यूसिंग द बर्डन ऑफ टीबी टू कंट्रोल द केसेस ऑफ टीबी रादर प्रमोटिंग रिसर्च फॉर डेवलपमेंट एंड इम्प्लीमेंटेशन ऑफ इम्प्रूव टूल्स एंड स्ट्रेटजीज यूटिलाइजिंग इन्फॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी टूल्स फॉर स्ट्रेंथनिंग टीबी सर्विलेंस. इम्प्लीमेंटेशन ऑफ नेशनल स्ट्रेटेजिक प्लान फॉर टीबी एलिमिनेशन हैज स्टार्टेड इन जनवरी 2017 and the funds allocated for FY 2018-19 is rupees 2770 crore. So this is there. Is pe thoda sa ek nazar dalte hain. 56% and 39% of people treated for MDR TB and XDR TB respectively were successfully cured. In 2018 an estimated 500,000 cases of multi drug resistant TB were reported. Three countries accounted for half of the world's cases of MDR TB. So all this is there guys. So this was all environment and ecology के लिए. ये science and technology का part है GSAT 30. मैंने इसमें कुछ questions पूछे हैं. Why these satellites are launched from French Guiana? आप answer करेंगे इस question को. At what height is the geostationary orbit located? ये questions को आपको answer जरूर करना है. Now India's latest communication satellite GSAT 30 was successfully launched from the spaceport in French Guiana. The launch vehicle Ariane 5 VA-251 lifted off Ariane 5 से ये GSAT 30 launch करी गए from the Kourou launch base French Guiana carrying India's GSAT 30 and Eutelsat Connect for Eutelsat यानी कि European Union के लिए ये satellite launch करी गए with a lift off mass of 3357 kg. GSAT 30 will provide continuity to operational services on some of the in orbit satellites. GSAT 30 derives its heritage from ISRO's earlier INSAT or GSAT satellite series and will replace INSAT 4A. Right, so this is there. Now, GSAT 30 has a unique configuration of providing flexible frequency segments and flexible coverage. The satellite will provide communication services to Indian mainland and islands through KU band and a wide coverage covering Gulf countries, a large number of Asian countries and Australia through C band. GSAT 30 will provide direct to home television services. क्या क्या काम करेगी ये important है prelims के लिए. Connectivity to VSATs for ATM, stock exchange, television uplinking and teleport services, digital satellite news gathering and e-governance applications. The satellite will also be used for bulk data transfer for a host of emerging telecommunication applications. So this was there. अब ये थोड़ा सा आप खुद पढ़ेंगे. इसी के साथ ही आज का डीएनए जो है ओवर होता है गाइस. सो ये आपको स्क्रीनशॉट लेना है और इसका पीडीएफ आपको www.jatinvarma.org पे मिल जाएगा. आज हमारा इकोनॉमी का मॉक टेस्ट भी है तो आप लोग उस टेस्ट में भी पार्ट ले सकते हैं. इकोनॉमी का मॉक टेस्ट www.jatinvarma.org पे आपको मिल जाएगा. 12 जून पे ये टेस्ट स्टार्ट होगा 12 बजे. आप उसमें भी पार्ट ले सकते हैं. अनअकैडमी प्लस की एक महीने की सब्सक्रिप्शन और आपका प्रीलिम्स की तैयारी का लेवल क्या है इकोनॉमी के लिए ये आपको पता लग जाएगा. सो दिस वाज ऑल गाइस. थैंक यू. बाय बाय.